एक दिन कबूतर और तोता एक आम का छोटा सा पौधा लगाते हैं और एक दिन आम के पेड़ पर कबूतर पानी डालता है और दूसरे दिन तोता पानी डालता है। अब पेड़ बड़ा हो जाता है और फल लग जाते हैं और तोता और कबूतर खुश हो जाते हैं। फिर तोता और कबूतर दिन मजे से आम खाते हैं और घर चले जाते हैं। तभी एक बड़ा गोरिल्ला वहाँ आता है और पेड़ से आम खाने लगता है और आम के पेड़ को जड़ से उखाड़ देता है। जब कबूतर और तोता आते हैं तो टूटा हुआ पेड़ देखकर उदास हो जाते हैं और रोने लगते हैं क्योंकि किसी ने भी अभी तक लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।